Hello students, just taking our last ahead, if you remember, we have just discussed about money and credit, very interesting topic. Discussed about the barter system and how the word money comes in our day-to-day life. And what does money do? So we have discussed that money is what? Money does means money वो है जो money करती है and we have discussed about function. We have gone through four functions of the money. Just taking the discussion ahead, just see about the two interesting point, money value of money and commodity value of money. You might be puzzled, sir, what does it mean? Money value of money, money value of money and commodity value of money. What does it mean? Let's start. Money value of money refers to the value of money that has been written on it. If you have a paper note or a coin, just take out and just see what is it mentioned over there. I'm also trying to get some money. Yes, I hope that I may have. Yes, I am having a 100 rupee note. See, this 100 rupee note, this particular note is having mentioned 100, written 100. So this is the money value of money. Means whatever value has been written on a note, that is the meaning of value of money. Means money value of money. Means coin. Mentioned one means the value of that particular coin is one. So similarly, whatever note or coins we are using, whatever value has been mentioned, that refers to the money value of money. Next is commodity value. See, commodity value refers to the value of the commodity with which or of which the coin or the rupee note has been just made or minted. Means जिस वस्तु से वो क्वाइन बनी है उसकी वैल्यू, उसे कहते हैं कमोडिटी. जैसे एक अगर स्टील की क्वाइन है, उस पर लिखी हुई वन है, तो वो उसकी मॉनिटरी वैल्यू, यानी मनी वैल्यू ऑफ मनी. लेकिन अपने आप में उस स्टील के उस गोलाकार आकृति की कितनी कीमत होगी, वो उसकी कमोडिटी वैल्यू का. जैसे in earlier period of time we were having gold coin, silver coin. Gold coin, silver coin means the value of that particular gold, of that particular coin, the amount of the quantity of gold present in that coin refers to the commodity value of that particular money. Have you ever thought that why nowadays we are using that coins made up of steel? Why? Earlier we were having the gold coin, silver coin. Today we don't have such kind of practice. What is the reason? Actually, gold, silver are scarce metals. Their availability is always very, very less as per the demand. So the value of that particular commodity is more than the value of the money. अगर आप एक रुपए की एक क्वाइन गोल्ड की बनाने की कोशिश करोगे, क्या होगा? उसकी आकृति कितनी छोटी हो जाएगी, क्योंकि कमोडिटी वैल्यू उसकी बहुत अधिक है. तो जैसे जैसे इस प्रकार की कमोडिटी की वैल्यू अधिक होने लगी, तो वैसे वैसे हम लोगों ने स्विच ओवर कर लिया उन मेटल्स के ऊपर जो इजिली अवेलेबल हो और चीपर. कभी भी ध्यान रखेंगे, the commodity value of money should not be greater than
दी मनी वैल्यू ऑफ मनी, यानी जिस वस्तु से वो क्वाइन बनी है उसकी कीमत उस पे लिखी गई वैल्यू से अधिक कभी नहीं होनी चाहिए। तो क्या होगा? तो हम उस मनी का इस्तेमाल एक्सचेंज ऑफ गुड्स के लिए नहीं करेंगे, हम उसको होल्ड करने लगेंगे, उसको हम मेंट करके उसका अलग इस्तेमाल करने लगेंगे। तो दिस पर्टिकुलर मैकेनिज्म इज नॉट वेरी मच इजी। सो व्हाई डिसाइडिंग द मटेरियल विद व्हिच द कॉइन्स आर गोइंग टू बी मेड और नोट्स आर गोइंग टू बी मेड, इट शुड बी कंसीडर द कमोडिटी वैल्यू ऑफ मनी एंड मनी वैल्यू ऑफ मनी। अगर पेपर नोट की बात कर लेते हैं तो पेपर नोट की अपने आप में कोई कीमत नहीं। आप बोलिए सर ये तो कागज का टुकड़ा है, उससे कागज के टुकड़े आपके पास हजारों हैं, लेकिन उस कागज के टुकड़े की ताकत क्या है कि आप उसे यूज करते हैं एज अ मीन्स ऑफ एक्सचेंज, मीडियम ऑफ एक्सचेंज के रूप में आप यूज करते हैं, लेकिन आपके पास जो दूसरे कागज के टुकड़े हैं उसका इस्तेमाल आप उस एक्सचेंज ऑफ गुड्स के लिए नहीं कर सकते। तो कभी आपने सोचा है कि वो उसकी जो वैल्यू है, ये जो ताकत है, वो कहाँ से है? क्या उस पर लिखे गए कुछ शब्द उसकी ताकत है? क्या उस पर अंकित किए गए कुछ डिजाइन उसकी ताकत है? नहीं, उसकी ताकत है उसकी कैपेसिटी दैट एक्ट एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज, और ये ताकत उसे गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, दैट इज कॉल्ड लीगल टेंडर मनी। लीगल टेंडर मनी, लीगल टेंडर का मतलब है ऑथराइज करेंसी ऑफ अ कंट्री, जिसकी गारंटी वहां की एक ऐसी संस्था देती है उसकी वैल्यू की, जिसकी ताकत उसकी कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं। मीन्स इन इंडिया, इफ यू टेक द एग्जांपल ऑफ इंडिया, वी आर हैविंग रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इज द इंस्टीट्यूशन दैट जस्ट प्रिंट द करेंसी मीन्स पेपर नोट्स एंड ऑल्सो रनिंग द मिंट। मिंटिंग वो करती है, क्वाइन पेपर नोट वो निकालती है। There is no role of the government actually while getting out that much of money. Actually, whenever government needs more and more currency in the market, in that particular situation, government has to deposit that much value of gold for which government is wishing to have currency in the market. मीन्स अगर आप उस नोट को देखें, मैं फिर से उस नोट को निकालने की कोशिश करता हूँ, मैं इसको रीड करता हूँ लिखा क्या होता है। इसमें लिखी हुई होती है, आप अगर गौर करें तो जहाँ पे उसकी वैल्यू लिखी है ये 100, उसके नीचे हिंदी और इंग्लिश में कुछ शब्द लिखे होते हैं, मैं दोनों को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। इन इंग्लिश, आई प्रॉमिस टू पे द बेयर द सम ऑफ 100 रुपी। इन हिंदी, मैं धारक को 100 रुपए अदा करने का वचन देता हूं। एंड देन आफ्टर देयर इज अ सिग्नेचर ऑफ अ पर्सन एंड दैट पर्सन इज द गवर्नर ऑफ RBI, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर की सिग्नेचर होती है। ये इस करेंसी की ताकत को ये इसे बनाती, ऑथराइज करती है। दिस इज कॉल्ड लीगल टेंडर मनी। आप बोलोगे कि सर ये हम भी छाप लेंगे, आप छाप लो, बट वेयर इज द लीगल टेंडर वैल्यू ऑफ दैट? आप घर में छाप दोगे, लेकिन उसके बदले RBI जो गारंटी दे रही है कि इसकी वैल्यू है, इस पेपर नोट की वैल्यू 100 की, ये नहीं आ पाए, क्योंकि इसके बदले में RBI हैड गॉट द गोल्ड रिजर्व, उसकी वैल्यू के बराबर उसने इसको गारंटी। दैट मेक्स दिस पर्टिकुलर पेपर करेंसी एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज, अदरवाइज इट्स अ पीस ऑफ पेपर। जैसे आप बच्चों का गेम होता है वो बैंकिंग वाली गेम, उसमें बहुत सारे नोट बने हुए होते हैं, कुछ अलग अलग सामान मिलते हैं उसमें भी बच्चों की बैंक वाली वो करेंसी मिलती है। क्या आप उसका इस्तेमाल करके मार्केट में सामान खरीद सकते हैं? नहीं। कैन यू पे द फी विद दैट पर्टिकुलर नोट्स? नो। व्हाई? बिकॉज दैट पर्टिकुलर करेंसी डू नॉट हैव
the status of legal tender money. One more thing, when this kind of value is associated with such kind of coins and the paper currency, means legal tender currency or legal tender money, no one can refuse to accept those currency as a medium of exchange. आप रिफ्यूज नहीं कर सकते हो उस करेंसी को, उस पॉइंट को लेने से एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज करके. इफ एनी वन फाउंड डूइंग सो, इट इज अ काइंड ऑफ क्रिमिनल ऑफेंस. ये एक प्रकार की आपराधिक कृत्य होगा कि आप उस लीगल टेंडर करेंसी को आप वैल्यू नहीं दे रहे. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द फेक करेंसी. फेक करेंसी मीन्स व्हाट? जाली, जो कहते हैं जाली नोट, जाली करेंसी मीन्स व्हाट? उसके साथ यही लीगल टेंडर की स्टेटस नहीं होती. वो किसी बंदे ने अपने फर्जनी करके किसी प्रिंटर की सहायता से निकाल दी, लेकिन उसकी जो वैल्यू है, जो आरबीआई गारंटी करती है, वो वैल्यू कहाँ से आएगी? वो तो गवर्नमेंट उतनी कीमत की गोल्ड उसको रिजर्व देती है, तो उसके बदले में वो आती है. कई बार बच्चों के मन में ये प्रश्न आता है कि सर हमारा देश इतना गरीब है, इतनी प्रॉब्लम है, तो सरकार सबको नोट छापी क्यों नहीं देती? ना, इट इज नॉट पॉसिबल. चूंकि देखो मैंने अभी क्या कहा कि उसकी जो वैल्यू है वो लीगल टेंडर मनी है, उसकी गारंटी गवर्नमेंट को गोल्ड रिजर्व के रूप में देनी पड़ती है. अगर वो गारंटी नहीं दी जाए तो पेपर नोट इसी प्रकार से निकाल दिए जाए, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, और भी है जो करेंसी आपके पास है, जो लीगल टेंडर करेंसी है वो, और बच्चों की बैंक वाली जो करेंसी है, दोनों की वैल्यू हो जाएगी. दूसरी बात देखिए, अगर मार्केट में करेंसी की सप्लाई अननेसेसरली बढ़ा दी जाती है, क्या देन दिस सिचुएशन लीड टू दी डीवैल्यूएशन ऑफ मनी. डीवैल्यूएशन का मतलब होता है कि जो परचेजिंग पावर है मनी की, वो रिड्यूस हो जाएगी. परचेजिंग पावर का मतलब होता है कि उसकी कैपेसिटी कि वो कितने वैल्यू के गुड्स को परचेज कर सकते हैं. एक एग्जांपल लीजिए, कुछ समय पहले तक, एक आध साल पहले तक समोसे की कीमत 3 रुपए होती थी, आज उसी समोसे की कीमत 5 रुपीज है. कुछ एक बड़े होटलों में जाइएगा तो समोसे 15 से 20 रुपए में मिलते हैं, पहले उसी समोसे की कीमत 10 रुपए थी. एक कप चाय 2 रुपए में मिलती थी, आज 5, 6, 7 रुपए में मिलती है. वही कप, एक कप चाय, वही मिठाई या वही समोसा आज की कीमत के अनुसार अलग है. मीन्स क्या हुआ? पहले जो सामान 3 रुपए में मिल रही थी, आज वही सामान 5 रुपए में मिल रही है. मीन्स परचेजिंग पावर ऑफ 3 रुपीज 1 year back is equal to the purchasing power of 5 rupees at present. This is what devaluation of money. आम जन की भाषा में हम इसी को कहते हैं महंगाई बढ़ गई. पहले आपकी स्कूल की फी 1500 rupees सपोज कीजिए हुई थी, और आज ये 2200 rupees हो गई. तो 1500 rupees में जो फैसिलिटीज आपको मिल रही थी, यू आर अवेलिंग दोस फैसिलिटीज ऑन दैट टाइम, सो more or less you are getting the same kind of facility even today, but you are paying more in terms of money, but in terms of purchasing power, if you compare in terms of purchasing power, you will get that both the values are same. This is the scenario, aur yahi isi se puri economy chalti hai. Government and RBI have to think about how for the devaluation of money is required, supply of money should be in the market, and RBI having the different kind of mechanism to regulate the flow of money in the market. We will discuss about the functioning of RBI in next discussion, and over there I will explain you how RBI having the tools, mechanism to regulate the supply of money, to control the devaluation of money.
devaluation of money is also required for taking the economy ahead. It is also a necessary evil. तो इस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे और आरबीआई के पावर एंड फंक्शंस को भी डिस्कस करेंगे। एक और शब्द मैंने यहाँ लिखा हूँ मनी के रूप में। मनी का मतलब हम अगर बात करें तो करेंसी और डिमांड डिपॉजिट को लेके काम करते हैं। इस करेंसी की अगर हम बात करें तो इसमें आपके पेपर नोट प्लस कॉइन्स भी आते हैं, ध्यान दें। इसी को कहते हैं लीगल टेंडर मनी और साथ में डिमांड डिपॉजिट। मैं अभी हम लोग डिस्कस करेंगे इसके ऊपर। अब देखिए इसको करेंसी प्लस डिमांड डिपॉजिट ऑल्सो रेफर्ड एज मनी एसेट्स। मनी एसेट्स मीन्स व्हिच फंक्शंस एज मनी। दीज आर कॉल्ड मनी एसेट्स। इट मीन्स दैट दीज आर ऑल्सो फंक्शनिंग एज अ मनी। अब डिमांड डिपॉजिट्स क्या होते हैं? मनी करेंसी का मतलब तो आप समझ रहे हैं। डिमांड डिपॉजिट्स क्या? डिमांड डिपॉजिट्स means the money that you got on demand is called demand deposit. अब सवाल है demand कहाँ होगा, deposit कहाँ होगी? तो you are having one institution, it is bank. तो you are depositing your surplus money in your bank and whenever you require the money, you will get the money. So this kind of deposit is called demand deposit. अब इसी के क्रम में इसे कई रूप होते हैं। आपने देखा होगा डीबी के रूप में, डिमांड ड्राफ्ट के रूप में देखा होगा, चेक्स के रूप में देखे होंगे। अब तो प्लास्टिक नोट्स भी आ गए। प्लास्टिक नोट्स का मतलब क्या है? डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड। अब ये कार्ड है आपके पास और इससे आप पैसे विड्रॉ करते हो, तो वो पैसे कहाँ है? बैंक में जमा है और वो पैसा आप स्वैप करके अपने एटीएम कार्ड और डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप विड्रॉ कर लेते हो। दिस ऑल कम्स एज अ पार्ट ऑफ द डिमांड। So next we are going to discuss about the modern forms of money and this is two modern forms of money. चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अब देखते हैं modern forms of currency। आधुनिक समय में करेंसी के क्या क्या रूप होते हैं? Basically it has been called currency means paper note and coins. Currency constituent, thus constituent paper note and coins. ये दो चीजें इसमें शामिल होती है, paper note and coins. And second is demand deposit or deposit with banks. First of all हम देखते हैं ये currency का तात्पर्य क्या है, paper note and coins. And nowadays it is not made with precious metals like gold and silver. Earlier it was made. So I have just explained commodity value of money and money value of money. So after that particular discussion, you are very much able to understand why modern currencies are not made with these precious metals. Next chapter, not usable like grain or cattle because it is not the CC system, means commodity exchange. So it is not used as a grain or cattle. Next is accepted as a medium of exchange because this particular currency must have the characteristics of money and the money is having one of the important feature characteristics, that is it is act as a medium of exchange. Next is one more feature, medium of exchange because the currency is authorized by the government, authorized legal tender money of India. It cannot be refused in settling transaction in India. किसी भी प्रकार के लेन देन को सेटल करने के लिए कोई भी व्यक्ति इस करेंसी को रिजेक्ट नहीं कर सकता। इट इज अ लीगल टेंडर करेंसी और मैंने ये कहा था कि अगर इसको आप रिफ्यूज करते हो तो इट इज अ ऑफेंस, अ क्रिमिनल ऑफेंस। नेक्स्ट इज आरबीआई, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। आई हैव जस्ट एक्सप्लेन कि दिस इज द ऑर्गेनाइजेशन, दिस इज द इंस्टीट्यूशन दैट इशू द करेंसी बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ में करेंसी को इशू करती है। और मैंने कहा कि इसके पीछे क्या लॉजिक होती है, गवर्नमेंट जितने भी करेंसी की डिमांड करती है उसके बदले में गवर्नमेंट हैज टू डिपॉजिट गोल्ड रिजर्व्स टू आरबीआई, तभी उतनी करेंसी मिलेगी। ये उसका कॉन्सेप्ट होता है। ध्यान रखिएगा एक चीज, ये कई बार पूछी जाती है क्वेश्चन में,
Have you ever noticed that whose signature is on 1 rupee coin or 1 rupee note actually? आपने से कई लोगों ने तो 1 रुपी नोट देखा भी नहीं, आप तो उन्होंने कॉइन देखी होगी। अगर कभी 1 रुपी नोट आपको मिल जाए तो आप गौर करेंगे 1 रुपी नोट के ऊपर सिग्नेचर वो होती है, बताइए, सेक्रेटरी, सचिव, किसके? फाइनेंस डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस यानी वित्त मंत्रालय के सचिव का सिग्नेचर होता है। अब इसके ऊपर कभी जानकारी हम लोग डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्यों कि 1 रुपए के नोट पे फाइनेंस सेक्रेटरी की सिग्नेचर होती है जबकि बाकी सारे नोट्स के ऊपर आरबीआई के गवर्नर के सिग्नेचर होते हैं। जानकारी मिलेगा, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक मैंने आपको दिया। वाह, ऐसा क्यों, क्या इसके पीछे इतिहास है? अगर आप इसके डेप्थ में जाएंगे तो यू विल बी गेटिंग अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन, इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन। छोटी छोटी चीज़ों को हम इग्नोर करते हैं बिकॉज वो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट नहीं महसूस होती है। बट इफ यू वॉन्ट टू नो मेनी थिंग, इफ यू वॉन्ट टू नो अबाउट द इंडियन सिस्टम ऑफ इकोनॉमी और फंक्शनिंग ऑफ दिस आरबीआई, यू हैव टू नो अबाउट दिस थिंग्स। लेट्स मूव फर्दर। व्हाट अबाउट डिमांड डिपॉजिट्स? डिमांड डिपॉजिट और डिपॉजिट्स विद बैंक, तो इट इज वेरी मच ऑब्वियस। इफ यू आर हैविंग अ सरप्लस मनी then you can only deposit those surplus cash in bank, cash, I'm talking about cash, तो वो आप बैंक में जमा करते हो। तो बैंक में जमा क्यों करते हो? Whenever you need, you will get that particular currency। दूसरी चीजें होती हैं कि जब आप बैंक में जमा करते हो तो you are hoping that you will get some source of interest, interest means ब्याज। बैंक आपको ब्याज देती है आपके डिपॉजिट्स पे, और जब आप बैंक से लोन ले जाएंगे तो वो आपसे ब्याज देती है। तो चूंकि बैंक का कॉन्सेप्ट आया, वी विल डिस्कस अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ बैंक्स आल्सो एंड हाउ बैंक्स एक्ट एज अ लोन एक्टिविटीज, कैसे वो लोन एक्टिविटीज को रेगुलेट करते हैं, वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट टॉपिक। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, पीपल डिपॉजिट एक्स्ट्रा कैश इन बैंक्स, एक्स्ट्रा कैश आपने जमा कर दिया सरप्लस है। नाउ दिस कैश कैन बी विथड्रॉन ऑन डिमांड। डिमांड डिपॉजिट मीन्स कि डिपॉजिट्स जो आपके बैंक में जमा है वो आपको मिल जाए ऑन डिमांड, आपके मांगे जाने पर वो मिल जाए। तो कैश कैन बी विथड्रॉन। अब इसके विथड्रॉन के लिए कैश कहाँ से होगा? डिमांड डिपॉजिट से। अब इस डिमांड डिपॉजिट से आप क्या कर सकते हैं? आप ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे गौर करेंगे डिमांड डिपॉजिट से ऐसे देखते हैं, कैन बी यूज फॉर पेमेंट, ये डिमांड डिपॉजिट यूज की जा सकती है, कैन बी यूज फॉर पेमेंट, पेमेंट या मीनिंग को ट्रांसफर करके। अब ट्रांसफर करने के बहुत सारे मीडियम आपके पास आ गए आज के समय में, डिजिटली आप मनी को ट्रांसफर कर देते हैं, निफ्ट करने की बात आती है, आसानी से उसको आप कर देते हैं घर बैठे, इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं, अब मनी को आप ट्रांसफर कर देते हैं। देन आफ्टर दिस डिमांड डिपॉजिट कैन बी विथड्रॉन थ्रू चेक्स, चेक्स, ये चेक्स क्या होते हैं हम डिस्कस करेंगे। डिमांड ड्राफ्ट भी होते हैं, उसके अलावा मनी ऑर्डर्स भी होते हैं। मनी ऑर्डर्स यूजुअली बैंक बैंक में नहीं मिलेंगे, ये आपको पोस्ट ऑफिस में मिलेंगे। आपको उसमें मनी आपको जमा करना पड़ेगा एंड यू विल बी इशूड सॉर्ट ऑफ पेपर जो ऑथराइज होगी, उसकी वैल्यू होगी, जितने वैल्यू की आप चाहेंगे उतने वैल्यू की मनी ऑर्डर मिलेगी और जहाँ भी आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं वो भेज सकते हैं। एक वो चीज़ है, एक पीस ऑफ पेपर पे मनी ऑर्डर का रकम लिखनी पड़ती है और वो आप जमा कर देंगे बैंक का वो पोस्ट ऑफिस में, और जिसके नाम पे वो मनी ऑर्डर जमा करेंगे वो अगले बंदे को मिल जाती है। और एक पोस्टल ऑर्डर होती है, पोस्टल ऑर्डर भी उसी प्रकार की चीज होती है कि मनी ऑर्डर और पोस्टल ऑर्डर में अंतर है। पोस्टल ऑर्डर के थ्रू भी आप मनी का ट्रांसफर करते हैं, लेकिन वो ट्रांसफर उस प्रकार के नहीं होते जैसे कि मनी ऑर्डर होती है। पोस्टल ऑर्डर इज अ काइंड ऑफ ऑफिशियल वे ऑफ डिपॉजिट एनी काइंड ऑफ फी, किसी चीज के फी के रूप में आप पोस्टल ऑर्डर के रूप में जमा करते हैं और जिस ऑर्गेनाइजेशन के बिहाफ में आप जमा करेंगे वो ऑर्गेनाइजेशन उस पोस्टल ऑर्डर को फिर कैश करवा लेगी थ्रू द पोस्ट ऑफिस। ये प्रक्रिया, ये अलग अलग मीन्स हैं उस डिमांड डिपॉजिट को जमा करने के। नेक्स्ट आते हैं, आप इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, चेक के बिजनेस। चेक को अगर आप वॉल करें, आपके फादर के पास होगा चेक, आपके पेरेंट्स के पास होंगे, आप कभी उनसे मांगे ये चेक देखना चाहते हैं, चेक को आप देखेंगे तो इस प्रकार की एक
में बनी हुई होगी। यहाँ पे उस पूरी डिटेल, बैंक का नाम होगा, ये डिटेल होगी, अकाउंट नंबर लिखने की बात है। अब तो नए चेक में अकाउंट नंबर लिखे हुए आ जाते हैं, यहाँ पे अकाउंट नंबर लिखे हुए आ जाते हैं। यहाँ आपको सिग्नेचर करना होता है, कितने रुपये आपको पे करने हैं इसकी जिक्र करनी होती है। इसकी यहाँ पर डिटेल में बैंक के पूरे डिटेल्स होते हैं, आईएफएससी कोड भी होती है। अब आईएफएससी कोड बहुत कॉमन है, उसी के थ्रू अब आसानी से बैंकों की पहचान होती है, किस अकाउंट से, किस बैंक से आपका ट्रांजेक्शन होगा, वो सारी चीज़ें होती है। और यहाँ पे सिग्नेचर करने का स्थान होता है, यहाँ पे चेक नंबर होता है इसका दिया हुआ। ये एक पीस ऑफ पेपर होती है, ये एक क्या है, कैसे डिफाइन करेंगे? तो चेक इज अ काइंड ऑफ पेपर इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन टू बैंक कि आपको ये निर्देश दिया जाता है, बैंक को आप रिक्वेस्ट करते हो कि जितनी अमाउंट इस पे लिखी है उतनी अमाउंट आप किसे दोगे, जिसके नाम से चेक इशू है। कहां से होगी बैंक? आपके अकाउंट, आपकी जो अकाउंट में मनी जमा है वहां से वो कैश विड्रॉ करेगी, पैसा विड्रॉ करके उस बंदे को देगी जिस बंदे को आपने ऑथराइज किया, जिसके नाम से आपने चेक इशू किया। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि व्हाट डू यू मीन बाय चेक, तो ये यहाँ ध्यान रखिएगा। और 3 मार्क्स के ये क्वेश्चंस होंगे, तो आपको इसे थोड़ा डिटेल करना होगा लिखने के साथ। आपको ये भी बताना पड़ेगा, इट हेल्प्स यू सेटल द पेमेंट विदाउट द यूज ऑफ कैश, बिना कैश को आप दिए हुए आप आसानी से आप अपने पेमेंट्स को सेटल कर सकते हैं। यानी ऐसा नहीं कि किसी सामान को खरीदे तो आपको वो कैश देना पड़ेगा, आप चेक दे दीजिए। द पर्सन विल एक्सेप्ट द चेक एंड द पर्सन विल जस्ट डिपॉजिट द कैश इन द बैंक एंड गेट द मनी। अब तो इतनी आसानी हो गई चेक्स के विषय में, पहले थोड़ी कठिनाई होती थी, कई बार जिस बैंक का है उसी बैंक से जाके हम विड्रॉ करेंगे। अब सारे बैंक डिजिटली अपने अकाउंट्स को मैनेज करते हैं, तो किसी भी बैंक के चेक हो और जिस बैंक में आपके अकाउंट हो उस बैंक में जाके आप जमा कर दो। इट इज़ द ड्यूटी ऑफ द बैंक कि वो उस पैसे को जिस बैंक के लिए वो चेक है, जिस बैंक में उस व्यक्ति का अकाउंट है, वहाँ से वो पैसा विड्रॉ करके आपके पास आ जाए। अब सिस्टम काफ़ी ईज हो गई है, विद इन 24 आवर्स ये चीज़ें आसानी से हो जाती हैं। लोग वैसे अगर चेक अगर बाहर के हों, यानी आउटसाइड द डिस्ट्रिक्ट हो, तो 2 or 3 days इसमें मिनिमम लग जाते हैं। फिर भी इट बिकम अ वेरी मच कन्वीनियंट वे टू ट्रांसफर द मनी विदाउट एनी कीपिंग द कैश। एक और जो मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी का बहुत यूज में आ रही है, दैट इज कॉल्ड क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड। इट इज ऑल्सो कॉल्ड प्लास्टिक मनी बिकॉज ये प्लास्टिक के बने हुए कार्ड होते हैं, छोटे से, आपने देखा होगा और आपके घर में यूज हुआ होगा, इसका भी काम वही है। दिस हेल्प टू सेटल द पेमेंट विदाउट द यूज ऑफ कैश। ये जो क्रेडिट कार्ड है डेबिट कार्ड है, इट हैज बीन इशूड बाय द बैंक और ये क्या करती है, इट इज लिंक्ड विद योर अकाउंट। तो वॉट एवर मनी यू विश टू विड्रॉ थ्रू द ATM, थ्रू द स्वेपिंग मशीन, वेन एवर यू आर गोइंग टू परचेज एनीथिंग, यू विल पे थ्रू द क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड। सो दीज आर द मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ मनी, ये ध्यान रखने की जरूरत है। इसके साथ साथ जहाँ तक बात है इन चीज़ों की, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड, इट इज वेरी मच एडवाइजेबल दैट प्लीज यूज दीज थिंग्स वेरी कॉशियसली, बिकॉज यहाँ पे फर्जी वाले की संभावनाएं भी एसोसिएटेड होती हैं, कई बार धोखाधड़ी भी हो जाती है। इसमें कुछ नंबर्स के गेम होते हैं, यानी आपके पिन नंबर होते हैं वो डिस्क्लोज नहीं होने चाहिए, वो आपके पास ही बिल्कुल सेफ होनी चाहिए, नहीं तो पिन नंबर और आपके कार्ड नंबर का इस्तेमाल करके कोई भी बंदा अनऑथराइज मनी को विड्रॉ कर सकता है। तो कुछ सेफ्टी मेजर्स इसके साथ लगातार एसोसिएटेड निश्चित रूप से रहने चाहिए। तो अब यहाँ पे बात आती है बैंक, एक नया डायमेंशन आया बैंक, और बैंक के साथ हमने देखा कि बैंक में हम मनी जमा करते हैं सरप्लस कैश को। तो सवाल है कि व्हाई बैंक हमारे सरप्लस मनी को लेकर, मैंने कहा कि इंटरेस्ट देती है, क्यों देगी इंटरेस्ट, बैंक को क्या फायदा है? आप उस मनी को अपने घर में कभी रखते, अगर आप घर में रखेंगे तो आप चेक इशू नहीं कर सकते,
एटीएम कार्ड डेबिट कार्ड आप इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि मनी तो आपके घर में है। तो ये बैंक क्या, बैंक की फंक्शनिंग क्या है, हाउ बैंक्स आर प्लेइंग एन इंपॉर्टेंट रोल इन आवर डेली लाइफ। सो नेक्स्ट टॉपिक वी विल डिस्कस अबाउट सम मेजर फंक्शनिंग ऑफ बैंक, एस्पेशली वी विल डिस्कस अबाउट द लोन एक्टिविटीज ऑफ बैंक, बिकॉज दैट इज वन ऑफ द मेजर इंस्ट्रूमेंट टू रेगुलेट the flow of money in our economy.